उपाय को जब भी आप करें उससे पहले एक बात का विशेष ध्यान रखें कि उपाय पर पूरा विश्वास होना चाहिए तभी उपाय अच्छी तरीके से कार्य करता है दोस्तों बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो हमसे कहते हैं कि गुरुजी हमने यह उपाय किया है लेकिन अभी तक हमें कोई रिजल्ट नहीं मिला है हमने यह उपाय किया है हमें इससे कोई भी फायदा नहीं मिला है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें जब तक आप पूरे विश्वास के साथ उपाय नहीं करेंगे और धैर्य नहीं रखेंगे तो वह आपके लिए कार्य बिल्कुल भी नहीं करेगा बस आपको उपाय को पूरे विश्वास के साथ करना है और धैर्य बनाए रखना है आपको सकारात्मक परिणाम जरूर मिलेगा मित्रों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए ताकि आपको रोजाना किसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारियां मिलती रहे दोस्तों आज का उपाय बहुत ही सरल और आसान सा उपाय होने वाला है इस उपाय को कोई भी व्यक्ति बड़ी आसानी के साथ कर सकता है कोई भी लड़का कोई भी लड़की वैवाहिक जोड़ा या मित्र कोई भी इसे कर सकते हैं अगर आप सच्चे दिल से किसी को प्यार करते हैं चाहे वह आपसे कितना भी नाराज है दूर जा रहा है या एक तरफा ही प्यार कर रहे हैं आप इसे अवश्य करें सिर्फ चार घंटे में इसका असर शुरू हो जाता है तो आइए जानते हैं इस उपाय को कैसे करना है दोस्तों इस उपाय को आप शनिवार के दिन नहीं करेंगे बाकी किसी भी दिन किसी भी समय आप इस उपाय को कर सकते हैं उपाय को जब भी आप करें उससे पहले स्नान कर लें या फिर अपने हाथ पैर अच्छे धो धोलें और एक स्थान पर बैठ जाएं जहां बैठेंगे कोई साफ कपड़ा या आसन अवश्य बिछा लें और बैठते समय अपनी दिशा पूर्व की तरफ रखें इसके बाद आपको क्या करना है कि जब आप बैठेंगे तो आपको एक लाल रंग का स्केच पेन अपने पास रख लेना है आपको मार्कर या परमानेंट स्केच पेन नहीं लेना है बस साधारण सा स्केच पेन लेना है और साथ में थोड़ा सा पानी लेना है अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो भी गिलास या कटोरी में आपने पानी ली है उसको बिल्कुल अपने चेहरे के नीचे रखें और उसके अंदर अपना चेहरा एक बार देख लें, उसके बाद उसे नीचे रख दें और अपने सीधे हाथ के अंगूठे को उसमें एक बार हल्का सा डूबा दें और जो पानी आपके अंगूठे पर लग जाए उसे आप जमीन पर छिड़क दें अब आपको क्या करना है कि जो पेन है या जो भी स्केच पेन आपने लिया है उससे अपने हाथ पर यानी जो लोग उल्टे हाथ से लिखते हैं वह अपने सीधे हाथ पर और जो लोग सीधे हाथ पर लिखते हैं वह अपने उल्टे हाथ पर संख्या शून्य नौ लिखे जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है बस यही लिखना है दोस्तों अब आपको क्या करना है कि यह जो संख्या आपने लिखी है इसे थोड़ा सा सूखने दे ताकि यह फैले नहीं इसके बाद आपको क्या करना है जो आपकी तर्जनी उंगली है जो अंगूठे के साथ वाली उंगली है जिसे इंडेक्स फिंगर भी कहते हैं उस उंगली को आपको इसके ऊपर रख देना है और आंखें बंद करके उस व्यक्ति का स्मरण करना है जिसके लिए आप यह उपाय कर रहे हैं उसका चेहरा आपको अपने मन में इमेजिन करना है मित्रों जब आपके मन में उसका चेहरा दिखाई देने लग जाए तब आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है ओमरी यरी अमुक कुरे वशह वशह ओमरी यरी अमुक कुरे वशह वशह दोस्तों अमुक के स्थान पर आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए भी आप यह प्रयोग कर रहे हैं और इस मंत्र का आपको पाँच बार उच्चारण करना है उसके बाद आँखें खोल लेनी है और उंगली हटा लेनी है और आपने जो संख्या लिखा है उसे तीन बार चूम लेनी है अब आपको क्या करना है कि जो आपका अंगूठा है जिस अंगूठे को आपने पहले पानी में डाला था उसमें फिर से थोड़ा सा पानी लगा लें और इस पर एक बार गोल गोल घुमा दें। मिटे या ना मिटे उससे कोई मतलब नहीं है बस आपको तीन बार घुमाना है इतना उपाय करने के बाद आपको उस स्थान से खड़े हो जाना है और जो पानी आपने रखा है उसे लेकर घर से बाहर जाना है और किसी भी पौधे या पेड़ के नीचे डाल देना है अगर पेड़ पौधा घर में नहीं है तो आप किसी साफ स्थान पर किसी दीवार के किनारे पर फेंक दें और यह जो नंबर आपके हाथों में लिखा हुआ है इसे ऐसे ही रहने दें। यह अपने आप मिटेगा इसे आपको मिटाना नहीं है धीरे धीरे अपने आप मिट जाएगा दोस्तों जैसे ही यह नंबर मिटने लगेगा वैसे ही सामने वाले पर असर होना शुरू हो जाएगा तीन से चार घंटे के भीतर आप जिसको भी चाहते हैं प्यार करते हैं जिसके लिए भी आप यह उपाय कर रहे हैं वह आपके पास वापस आ जाएगा बस आपको पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ उपाय को करना है और बिना किसी स्वार्थ भाव से करना है क्योंकि अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप कोई भी उपाय कर लीजिए वह आपके लिए कभी भी कार्य नहीं करेगा इसीलिए हम हमेशा कहते हैं कि उपाय को पूरे विश्वास के साथ कीजिए आपको जरूर सफलता मिलेगी तो मित्रों आज की वीडियो में बस इतना ही फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद